इसके बाल कटवाए थे ना। ऊपर तक दिया था, नीचे कर दिए। देखो दोस्तों, ये अपनी बहन को क्या बोल रहा है। कुत्ते बोल रहा हो। सो हे दोस्तों, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। भाई यार क्या कर दिया नंकी रही हो यार। ये मशीन किसके लिए कह रहे हैं आप लोग? तुमने लड़की नहाने पे हैं? 850 रुपए की। नहीं, मशीन किसके लिए कह रहे हैं? ये मनोज भाई मुझे लाना कर दो। क्या मनोज भाई ने खाया खाइए कसम, डब्बा में नंबर करा दे। खाइए कसम। क्या यार खुद ही क्या करा नहीं, मेरे से पूछा था मैंने। आप गरा तरन दिन यार मैं तने बिजी था ना होने अरे इसके बाल कटवाए थे ये ना। दरवाजे के ये ऊपर तक दिया था, नीचे कर दिए। तो ये था लगभग ठीक ही है ना। दोस्तों, अभी अंकित मेरे लिए मैगी लेके आया है। पैसे तो मैंने दे दे, लेकिन बनाई इसने है। और बनाई क्यों है? क्योंकि ये बोल रहा है कि मेरे साथ बोलियो चलो, आप ना सामान लेके आना है इसने साइकिल का। और ये देखिए यहाँ पर कटोरी आ चुकी है। ठीक है, फिर मैं मैगी खाता हूँ, फिर अंकित के साथ चलते हैं बोलियो को। एंड अभी मैं और अंकित जा रहे हैं। वैसे तो मुझे सामान लेने जाना था ना, बट अभी हम एक गांव को भी एक्सप्लोर कर देंगे साथ साथ, क्योंकि रास्ते में ही पड़ेगा वो जाते हुए। तो फिर पहले गांव का एक्सप्लोर करेंगे, फिर सामान ले लेंगे। एंड अभी मैं ये बोतल भी देनी है मुझे ना। जो मेरी बहन की फ्रेंड थी ना रीना, वो बोतल यहीं पर भूल गई थी अपनी। वो जो टल्ली गए थे ना, तो यहाँ पर आई थी वो। सो फिर ये यहीं रह गई थी, तो उनके घर भी वहीं पर भोलियो में ही है। तो मैं दे दूंगा जाते हुए, और अंकित सामान ले लेगा तब तक। और फिलहाल मैं चलता हूँ, एक्सप्लोर करते हैं गाँव को मोटू भैया के साथ। तो फिलहाल हम चल रहे हैं दोस्तों। है हाँ, इसमें गिर सुन सकता फोन, गिर तो नहीं सकता फोन। तो दोस्तों हम चल रहे हैं, अभी रास्ते में हैं हम। चलो, अंकित आया है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। ये घर है उनके अंकल के, जिनके पास से वो सामान लेता है। ये उनकी छोटी सी दुकान है, वैसे अभी बंद है, राणा साइकिल वर्कर्स। और अभी हम खड़े हैं बोलियों की सड़कों पर, ऐसे ही वीरान जगह पर। वीरान जगह तो नहीं, वीरान खड़े हैं। एंड बस और क्या बताएं आपको। ये कितने का है? ओ झंडे क्या करने हैं? ये 30 रुपए का है। एक इनका नोटी बस, जो क्लच नहीं है वो वाला हैं? क्लच है ना जो से इसका कौन सा नट्स है? ये वाला एक। अगले वाला। हाँ जी। अच्छा और तो आप देख सकते हैं, इसने पता नहीं क्या क्या लिया है। गुटके नट लिए हैं, पैसे जेब में पड़े। हम दोस्तों सामान लेके आए थे, और आप देखिएगा अभी ये जो मैकेनिक है ना हमारे पास, ये इसकी कार्रवाई में लग गए। एंड दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, मैं अभी सोकर उठा था। एंड ओह माय गॉड, आज तो दोनों मैकेनिक, नील चाचा जी बोला करते थे कि जिस दिन ये दोनों मैकेनिक इस साइकिल में लगेंगे ना, इस साइकिल को तृप्ति मिल जाएगी। नहीं आप गलत बोल रहे हैं। और आप देख सकते हैं, ये हमारे मोहल्ले के नहीं सॉरी, ये हमारे पूरे गांव के मैकेनिक हैं। और कोई भी गाड़ी हो, साइकिल हो, कुछ भी हो, तो इनके पास अगर आ जाए तो आप समझिएगा कि बस। और वो इसलिए बोला जाता क्योंकि का आपको मैं बताता हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको ना। क्या हुआ कि लक्की के पास थी साइकिल, उसमें हो गया पंचर। अब पंचर हो गया तो जी उसमें पंचर कैसे लगाया, क्या बताऊँ यार। किस लगाया कैसे था? अच्छा बता दो यार फिर भी। ना लक्की साइकिल की बात दम की टायर काट दिया जमीन ने। अच्छा हाँ, एक बात पता क्या, ईशु ने ना लक्की की साइकिल का ना टायर काट दिया यहाँ से ना दांत से, और ये अलग हो गया था। और लक्की ने क्या किया, धागा लेके ना पक्का सा, और सुई लेके इनको सील दिया यार। और बंदे ने साइकिल चलाई भाई साहब। तो आप देख सकते हैं कितने टॉप लेवल के मैकेनिक हैं। चलो ठीक है दोस्तों, फिलहाल मैं चाय पीता हूँ यार। ठीक है, इनकी प्रशंसा बहुत हो चुकी है। चाय पीने देनी चाय? पढ़ा दो यार। ठीक है, फिर बनवा लो जा करके। बावर्ची। देखो दोस्तों, अपनी बहन को क्या बोल रहा है।
क्वेश्चन बोल रहा हो। एंड दोस्तों ये देख सकते हैं अभी हिटलर आए, हंस नहीं रहा है बिल्कुल भी लक्की ना। अब हंस गया। ये लक्की भाई डांस सीख लिया आपने मनीष भाई की शादी आ रही? ले हैं? एक तब पैक जाओ अंदर नो डांस तो कुछ होगा या फिर 500 रुपए इस बात का तो हाँ तुम लेके आ जा। एंड दोस्तों ये देखिए रात के 10 बज चुके हैं और काफी देर है। हमने ये मक्खी खोल रहे हैं आराम आराम से। क्या पेट? कितना बड़ा तेरा कितना पेट पूरा यूं दिखा दे कितना पतले रही यूं निकल आकर किसा बाहर क्या बोल रहे? तो ये आपने क्या बोल इसको क्या बोल रहा भाई ये एसटी ब्लॉगर का पेट तू देखो अभी। सो यार अभी 10 बज चुके हैं एंड काफ़ी देर हो चुकी है आज काम करते करते। खाना खाने के बाद हम मक्की इसमें लग गए थे छीलने में। तो फिर अभी मुझे एक पेंटिंग भी बनानी थी। एडिटिंग तो मैं अभी नहीं बना पाऊंगा क्योंकि टाइम काफ़ी हो चुका है। फिर सुबह उठ के बना लूंगा। वैसे मैं सुबह जल्दी उठ जाऊंगा ना, फिर बना लूंगा, फिर कंप्लीट करके दे दूंगा। और ठीक है फिर इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप कि आपको व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।